स्वागत है आपका आज के नए वीडियो में। आज हम रोस्ट करने वाले पाकिस्तानी यूट्यूबर को, पर इनके पास इंटरनेट यूज करने के पैसे कहाँ से आ रहे हैं। एटीएम में वारदात करने वाले चोर ने सीसीटीवी कैमरे को मुंह चढ़ाया और एटीएम में फंसा हुआ कार्ड निकालकर फरार हो गया। हमारे यहाँ के टेक्निकल गुरुजी ने अगर दाएं हाथ भेज दिया ना, पूरा पाकिस्तान आ जाएगा। सॉरी पाकिस्तान, मुझे ये वीडियो देखने के बाद निकल रहा है मुंह से। ये जो बंदा है ना, इसका नाम है सैयद आजाद। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। भोसड़ी का थोड़ा माइक तो दूर रख कर बोल, तेरी यूजर्स के कान से खून निकल आएगा और ये वीडियो देखने के बाद तेरी गांड से। बात तो सही है। थोड़े से पैसे मैं भेज देता हूँ, नया माइक तो खरीद लेना, खुद लेने जाएगा तो पाकिस्तान बेचना पड़ेगा। आए हाय गोबर किंग, इसकी वीडियो तो मैं बड़े ही शौक से देखता हूँ, तो देखते हैं आज क्या ज्ञान देने वाले हैं ये हमें। फनी बनने की कोशिश कर रहा है लवड़ू। अब यार मैं भी किससे रोस्ट की उम्मीद कर रहा हूँ, इन्हें रोस्ट करने की नहीं, रोस्ट होने की आदत है। Pakistan, a country which is home to around 4 million de facto slaves. आपके विवाह ना होने से आपका शरीर इस प्रकार से सूखा हुआ बाकी दुनिया भी पाकिस्तान देखकर यही बोलती है। तोड़ मोड़ कर पेश किया, यानी कुरान पाक को डी मीनिंग किया, डी फेम किया, इन सिंपल वर्ड्स कुरान पाक की तौहीन की, जैसा कि आप ये इस क्लिप में देख सकते हो। अल बकरा आयत नंबर 223 में अल्लाह फरमाता है, तुम्हारी औरतें तुम्हारी खेती है, आओ और जिस तरह भी चाहो अपनी मर्जी से इन पर खेती करो, और शौहर उसे अपने पास बुलाए तो औरत को ना कहने की इजाजत नहीं है। वेल, ये जो बकवास कर रहा है, इंशाल्लाह ताला इस चीज को मैं बहुत ही जल्द एक्सप्लेन करने वाला हूँ, क्योंकि इसको लेकर बहुत ही ज्यादा गलतफहमी है खेती वगैरह को लेकर। तो इस चीज के ऊपर मैं बहुत ही बड़ी वाली वीडियो बनाने वाला हूँ, डिटेल्स के साथ, फैक्ट्स के साथ। पर इस चौधरी ने इस टॉपिक पर कोई वीडियो ही नहीं बनी। कहाँ है तेरे फैक्ट्स, कहाँ है वीडियो। डिजिटल मीडिया के जरिए एक्सपोज होने के बाद मोदी यानी कि ये बुड्ढा जो है ना, सठिया गया है। अब ये आलतू फालतू बातें करता है, जैसे कि ये जो कांग्रेस वाले हैं ये पाकिस्तान के एजेंट है, और कैसे पाकिस्तान वाले इनको इलेक्शन के लिए फंडिंग कर रहे हैं। हाँ, ये बात तो मोदी जी की गलत, इनके पास आटा खरीदने के पैसे नहीं, क्या लंड करेंगे ये फंड। मेरा बड़ा दिल करता है कि मैं भी एक मूवी बनाऊं रामायण के ऊपर। उसमें हम ये करेंगे कि रामायण की जो वर्सेस है उनको तोड़ मोड़ कर एक मूवी बना देते हैं। उसमें हम दिखाएंगे कि कैसे जो रावण था, उस सीता को उठाकर नहीं लेकर गया था, बल्कि सीता खुद अपनी मर्जी के साथ रावण के साथ भाग गई थी। उसमें हम ये भी दिखाएंगे कि कैसे वो दोनों शादी कर लेते हैं और हमेशा हंसी खुशी रहते हैं। कैसे सीता को रावण के ऊपर तरस आ जाता है, क्योंकि राम का जो भाई लक्ष्मण उसकी बहन की नाक काट देता है। चारा रावण करे तो करे क्या, वो बेचारी उससे शादी कर लेती है। थोड़े से सीन हम वाल्मीकि की रामायण से निकाल लेंगे, थोड़े से सीन हम राम के भक्तों से पूछ लेंगे और एक सुपर डुपर हिट मूवी बनाकर पेश कर देंगे। तो आप सभी अब एयरफोन लगा लो, अब होगा मौत का नंगा नाच और गालियों की बारिश। आइए देखते हैं बैठन मजा आएगा। अबे भोसड़ी के हमारे यहाँ ना रामायण की कहानी बनती है, कोई मूवी नहीं बनती, ठीक है ना। और मूवी बनाने के लिए पैसा लगता है। कहाँ से लाओगे, चाइना से लोन लोगे भोसड़ी को, भीख मंगो। ओ भोसड़ी के वो है ना, माता सीता थी, किसी अकबर बाबर शाहजहां की बीवी नहीं थी। गोबर किंग, इनकी वीडियोस तो मैं बड़े शौक से देखता हूँ। देखते हैं आज क्या ज्ञान लाए हैं ये हमारे लिए। बस गोबर की तारीफें ना करे ये बंदा। ज्यादा खाते हैं बिस्किट। बिस्कुट का मतलब क्या है? बिस्किट का मतलब क्या है? क्या है? विस्की किट। विस मतलब जहर की किट, मीन्स बिस्किट। क्या बोलूं मैं इसको? बिस्कुट बोलूं क्या मैं? जिसमें बिस्कुट कूट के भरा हो। मैं कुछ बोल ही नहीं सकता। क्या बोलूं अब मैं इसे? हाँ, अब्बू जान बोल दे, डैडी तो तेरी वाइफ भी बोल ही देगी। सॉरी पर मैं पर्सनल जारों पर होना पड़ रहा है ना। दिर में गाय का गोश्त नहीं खाने दिया, बल्कि उल्टा उसे मेरी माता बना दिया। अब आप ही बताएं, इतनी लजीज चीज मेरी माता कैसे हो सकती है? फिर मैंने देखा कि मस्जिद का दरवाजा मेरे लिए खुला है। जैसे ही मैं अंदर गया तो इमाम साहब अपने घर से गाय के पाए लाए हुए थे, गाय के गोश्त के कबाब लाए हुए थे, और गाय की छोटी छोटी बोटी का पुलाव भी बनाकर। सुन लो गोचू, हमारे यहाँ गाय को है ना माता माना जाता है, उसे हम पूछते हैं। हमारे यहाँ ना स्त्री को भी माँ बोलते हैं। और मैं बोल भी किसको रहा हूँ, इसकी एक माँ हो तो पता हो ना, और इसको देखकर तो ऐसा लगता है इसके बाप भी जाने कितना होंगे। और तू शुक्र मना, अभी तू पाकिस्तान में, अगर तुझे इंडिया में होता ना, बजरंग दल आरएसएस वाले बाद में मारते, उससे पहले मैं तेरे को मार देता।
छपाए? कौन इन्हें बताए कि एक औरत मस्जिद में मर्दों के बीच नमाज नहीं पढ़ सकती, फिर चाहे वो नमाज ईद की हो, जुम्मे की हो, फजर की हो, इशा की हो। आराम सुकून से घर में बैठकर अच्छे से पर्दा करके नमाज पढ़ो, इंशाअल्लाह ताला कबूल हो जाएगी। क्या जरूरत है मर्दों में घुसने की? क्या दिखाना चाहती हो, क्या लेना चाहती हो? शिवलिंग दूं पूजा करने के लिए? भोसड़ी की तेरी गांड में ऐसी छतरी खोलूंगा ना, तेरी गांड और ईद का चांद दोनों एक जैसा लगेंगे। और भोसड़ी का सुन, तू शिवलिंग पे आग क्या मार रहा है? हमारे औरत और मर्द में कोई भेदभाव नहीं होता है ना, और हमारे मर्द और औरत एक साथ इसलिए जाते हैं क्योंकि उनके दिमाग में कोई कचरा नहीं होता, ठीक है ना? उस टाइम अल्लाह पाक ने ना काफी सारी चीजें बनाई हैं, बल्कि सब कुछ ही अल्लाह पाक ने बनाया है, लेकिन उस सब कुछ में एक चीज अल्लाह पाक ने बड़े ही कमाल की बनाई है, और वो है हम इंसान। हम इंसान अल्लाह पाक की सबसे बेस्ट क्रिएशन है, और अल्लाह पाक ने हम इंसानों को काफी सारी चीजें अता की हैं, काफी सारी नेमतों से नवाजा है, लेकिन उन सब चीजों में दो बड़े ही कमाल की चीजें हम इंसानों को दी हैं। एक है अकल और दूसरा है फ्री। हाँ, और दोनों ही पाकिस्तान तक नहीं पहुंचे। इंसान तो इससे भी ज्यादा गे गुजरे निकले। उन्होंने तो पत्थरों को ही खुदा बना दिया, और उन पत्थरों की मूर्तियां तक बना दी, और उस मूर्ति के हाथ, पांव, नाक, दुम और शक्लें तक बना दी। नहीं, अब आप भी मुझे बताएं कि क्या ये अकल का तकाजा नहीं कि ये एक पत्थर को उठाकर उसे तराश कर उसकी मूर्ति बनाते हैं, और फिर ये कहते हैं कि इस मूर्ति ने हमें बनाया है। लो भाई, लगा लो हिसाब। जो चीज खुद को नहीं बना सकती। देख भाई, पहले तुझे मैं प्यार से समझाता हूँ। हम कोई नहीं होते भगवान को बनाने वाले। हम मूर्ति को इसलिए पूछते क्योंकि उसके ऊपर हमारी श्रद्धा होती है, और हमारे है ना कण कण में भगवान को मानते हैं, ठीक है? अब प्यार खत्म। अब आ जाओ फिर से गालियों पे। और बहन के लौड़े अपनी औकात क्यों भूल रहा है बार बार? हम आंख नाक कान इसलिए बनाते हैं क्योंकि हमें पता हो कि भगवान दिखते कैसे है। पाक ने सबको मुसलमान ही बनाया था, और आज भी सबको मुसलमान ही बनाता है। बस ये कुछ इंसान है जो अल्लाह पाक को अपना नहीं बनाते, और ना जाने किस किस को खुदा बना लेते हैं और कितनों को खुदा। बेटा, खुदा तो तुमने भी बहुत बना रखे अलग अलग देशों को। तेरे जैसे कि तुम्हें ना मुंह भी ना लगूं। दिन में ज्ञान चोतते हो, रात को 4-4 बीबी पर कि एक ऐसी चीज को खुदा बनाकर बैठे हुए हो तो खुद को आजाद भी नहीं करवा सकती। अबे यार, आजाद तो बहुत दूर की बात है, जो खुद चल के 2 कदम आगे। और वो चले ना, सब पहले तेरे रेपट झड़ेंगे, और उन्हें कैद करने की किसकी औकात नहीं है, ठीक है ना? और चलना तो दूर की बात, अगर उन्हें आग भी खुले तो ब्रह्मांड नष्ट हो जाएगा। झूठी झूठी कहानियां बनाकर बैठे हुए हैं। कैसे एक राक्षस था और हम मुसलमान उस राक्षस की सेना में से हैं। कैसे एक खुदा था जो पहले इंसान था और उसने उस राक्षस की बहन को छेड़ा था, फिर बदले में उस राक्षस ने उस खुदा की बीवी को उठा लिया था। नहीं मतलब सुन रहे हो ना, राक्षस ने खुदा की बीवी को उठा लिया था, और फिर एक जंग हुई थी वगैरह वगैरह। मतलब ऐसी कहानियां जिनका कोई सर पैर। ये भोसड़ी का फिर से रामायण पे आ गया। तुम तुम्हारी मस्जिद में जाते हो, तुम वहां पे चादर चढ़ाते हो, तो क्या मैं आंख नाक कान मुंह देखते हो, पेड़ देखते हो? नहीं देखते हो ना, क्योंकि मैं तुम्हारी श्रद्धा होती है। और मैं बोल भी किससे रहा हूँ, इन्हें आटा खरीदने के तो पैसे नहीं इनके पास, और ये देश से भर का जाएंगे। और बेटा, बिना सिर कान पैर का उसे बोला जाता है जिसका कोई सबूत ही नहीं होता है। सतयुग और कलयुग में कोई ज्यादा फर्क नहीं हुआ है। पहले राक्षस श्रीलंका में थे, अब राक्षस पाकिस्तान में। और मेरा किसी भी धर्म को कोई गलत बताने का मेरा कोई मतलब नहीं था, और किसी मुस्लिम भाई को इस वीडियो से कोई बुरा लगा हो तो उसके लिए सॉरी। पर अगर कोई धर्म पे आएगा तो हम उसे भी नहीं छोड़ेंगे, ठीक है ना?